મજામાં ગાડી ચલાવના તો સીટ બેલ્ટ જરૂર લગાવના. તો ભાઈ મેં સુબહ નીકળા થા નવસારી સે અમદાવાદ કે લીએ, અમદાવાદ મેં પેસેન્જર કો છોડ દિયા ઓર ડ્રોપ ઓફ કરકે વાપિસ રિટર્ન જર્ની અપની સ્ટાર્ટ હો ગઈ. તો આતે વખત મેને કેમેરા નહીં ઉઠાયા, બાકી અભી વ્લોગ બના રહા હું. આપ મેં સે બહોત સારે લોકો કે ક્વેશ્ચન થે ઇન્સ્ટાગ્રામ પે કે ભાઈ વ્લોગ ક્યું નહીં આ રહે, વ્લોગ કબ આયેંગે, કહા જા રહે હો, ક્યા કર રહે હો ભાઈ. તો બહોત બહોત શુક્રિયા આપકા કે આપને ઇતના સારા પ્યાર દિયા ઇન્સ્ટાગ્રામ પે. તો અગર આપ મે સે કોઈ ઇન્સ્ટાગ્રામ પે ફોલો નહીં કરા તો અભી જાકે ફોલો કર દો, વહાં પર ભી મેં લાઈવ અપડેટ ડાલતા રહેતા હું. તો આજ વ્લોગ ક્યું બના રહા હું વો તો આપને થંબનેલ મેં દેખ લિયા. ફિલહાલ મેં અમદાવાદ વડોદરા એક્સપ્રેસ વે પે હું, નેશનલ એક્સપ્રેસ વે 1 NE1, જે ઇન્ડિયા કા પહેલા એક્સપ્રેસ વે થા જો કે 98 કિલોમીટર યા 92 કિલોમીટર સમથિંગ હે, વો થોડા દેખના પડેગા. બાકી એ રોડ પે બહોત ટ્રાવેલ કિયા હે મેને, તો બઢિયા બનાયા હે. લેકિન ઇસમે દો હી લેન હે તો ઓવરટેકિંગ કરને કી થોડી સી દિક્કત રહેતી હે. તો આજ અપન એક્સપ્લોર કરેંગે યે ભી એક્સપ્રેસ વે ઓર ઇસકે બાદ યે એક્સપ્રેસ વે કો કનેક્ટ કરતા હે વો નયા વાલા એક્સપ્રેસ વે NE4. તો જી ભાઈ એ જગ્યા દેખો, એ સારે પેડ, અબ ઇસકા ક્યા નામ હે વો તો મેરે કો નહીં માલુમ, લેકિન યલો યલો બહોત હી મસ્ત લગ રહા હે, એકદમ બ્યુટીફુલ. ઓર એક્સપ્રેસ વે જો હે યે ઉસકો ઉસકી શોભા બઢા રહા હે, દેખો કિતના પ્યારા લગ રહા હે ના. અભી યે વ્યૂ દેખો, યે ટ્રક કો નિકાલ દો તો આપકો લગેગા હી નહીં કે આપ ઇન્ડિયા મે હો. દેખો ફોરેન કન્ટ્રી કી યાદ દિલા ના બરાબર. તો ભાઈ અપની ઇન્ડિયા ભી બહોત ખૂબસૂરત હે, દેખો કિતના મસ્ત લગ રહા હે ના વ્યૂ. ઓર બીચ મે યે ડિવાઈડર કે ઉપર દેખ રહે હો જાડિયા, યે સારી યે વાલી દેખો, ઇસકે ઉપર ભી ફૂલ લગતે હે ના લાલ લાલ, મસ્ત લગતા હે. તો જી યે હાઈવે કી બ્યુટી હી યે હે. ઓર રાત મે તો યે બહોત કામ કી ચીજ હે, ક્યુંકિ સામને વાલી દેખો, આપકો સામને વાલી કોઈ ગાડી દિખાઈ દે રહી હે, નહીં દિખ રહી ના, તો મતલબ ઉસકી લાઇટ ભી રાત કો આપકો આંખો મે ચુભેગી નહીં. ઓર સાઇડ મે પેડ લગા હે તો બહોત હી બઢિયા હે. ઓર યે રાસ્તા તો દેખો ભાઈ બહોત મસ્ત હે યાર. ઓર ઇસ પર સ્પીડ લિમિટ હે 100 કી, ફિલહાલ મે ચલ રહા હું 90 પે. યે દેખો ફોકસ કર લે, યે દેખો 90 કી સ્પીડ અપને મેન્ટેન કિયા હે, ક્યુંકિ ભાઈ અપને ગાડી વાલે ભૈયા અલાઉ નહીં કરતે અપને કો સ્પીડ પે જાને, 80-90 હી ચલને કો બોલતે, ઇસલિયે ભાઈ જ્યાદા સ્પીડ પે નહીં જા રહા. બાકી આજ આપકો જો ઇન્ફોર્મેશન દેની હે, જો થંબનેલ દેખ કે આપ આયે હો, વો બહોત હી અલગ હે. તો પહેલે યે ક્યું દિખા રહા હું, ક્યુંકિ ઇસકા ઓર ઉસકા કમ્પેરિઝન કરેંગે હમ. તો કમ્પેર મેં યે દેખ લો, અભી ફિલહાલ મેરે હાથ મેં મોબાઈલ હે ઓર આપ દેખો કિતના સ્મૂથ હે, મતલબ સ્ટેબિલાઇઝેશન ઓન હે વિડિયો કા, ફિર ભી કિતની સ્મૂથ ગાડી ચલ રહી હે. ઓર ડિફરન્સ વહીં પે જાકે આપકો બતાઉંગા. મહીસાગર રિવર આ ગઈ હે, મતલબ અમદાવાદ સે બરોડા કી ઓર આવો તો બરોડા આને સે પહેલે યે રિવર આતી હે. તો ફિલહાલ યહાં પે કામ મરમ્મત કા કામ ચાલુ હે બ્રિજ કા, તો યહાં સે એક લેન નિકાલ દિયા હે. તો એક લેન અપની, એક લેન સામને વાલે કી, બાકી પતા નહીં આપ દેખ પા રહે હો કે નહીં દેખ પા રહે હો. યે બ્રિજ હે રિવર કે ઉપર, તો અબ બસ થોડી દેર મેં હમ એક્સપ્રેસ વે પે ચડે જાયેંગે, મતલબ નયે વાલે, યે ભી એક્સપ્રેસ હોઈ હે
लेकिन नए वाले एक्सप्रेस वे पे एंटर हो जाएंगे। तो ये रेस्ट एरिया जैसे ही खत्म होता है तो यहीं से अपन एंटर कर जाएंगे दिल्ली वडोदरा मुंबई एक्सप्रेस वे। तो फाइनली इंतजार खत्म होता है और एक्साइटमेंट बहुत ज्यादा है क्योंकि मजा आता है। मैं तो आते वक्त वो उसी रोड से आया, आपको दिखा नहीं पाया, लेकिन आपको आपके लिए ये वीडियो बना रहा हूँ। तो देखते हैं कहाँ से एंट्री है। एंट्री। अरे बाप रे, ये तो बंद है। ओ, मोये मोये हो गया। अच्छा हाँ, इसके आगे है। देखो यहाँ पे ट्रक वाले ऐसे खड़े रह जाते हैं तो कार वाले कहाँ से निकलेंगे, और जो लोग एक्सप्रेस वे पे चढ़ना चाहते हैं वो कहाँ से जाएंगे। ये देखो कितनी जगह बाकी है। 1x करता हूँ, 1x ही है। ये देखो सारा का सारा रास्ता ट्रक वालों ने रोक लिया था। यहाँ से लेफ्ट लेते ही अब ये अपना आ गया। व्हाइट दिख रहा है, व्हाइट। ये एक्सप्रेस वे है नी 4। और ये वाला रास्ता लेके हम सीधा बड़ौदा को बाईपास करते हुए भरूच निकलेंगे, भरूच दहेज हाईवे पे। तो जी भाई, यहाँ से 1 किलोमीटर आगे टोल गेट है। फिलहाल अपने को टोल नहीं लगना चाहिए, फिर मालूम नहीं, शायद 50 रुपये जैसे लगता है, लगेगा कि नहीं लगेगा मालूम नहीं। बाकी ये बोर्ड देख लो, बोर्ड पे तो आप क्या ही देख पा रहे हो। चलो कोई बात नहीं। बाकी ये रोड देखो 4 लेन है और वो भी सीमेंटेड है। पर एक दिक्कत है, यहाँ पे गाड़ी हिलती बहुत है। वो टर्मेक पे जैसे स्मूथ चलती है वैसे स्मूथ नहीं चलती। ये देखो आप देख ही पा रहे होगे, अभी मैंने कैमरा हाथ में पकड़ा है और उस टाइम की क्लिप आप देख लो जब मैं एक्सप्रेस वे पे था अहमदाबाद वडोदरा, तो वहाँ पे नहीं हिल रहा था। यहाँ पे देखो जहाँ पे टर्मेक है वहाँ पे मतलब इतना स्मूथ नहीं है। ये देखो मतलब टर्मेक है वहाँ पे स्मूथ है, सीमेंटेड है वहाँ पे उतना स्मूथ नहीं है, बहुत हिलता है, बहुत ज़्यादा। तो जी भाई कोई टोल नहीं लगा, टोल बंद ही था। और यहाँ पे शायद बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट, वो जो आपने देखा ना वो बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट का है। बाकी अपन चढ़ गए एक्सप्रेस वे NE4। यहाँ पे स्पीड लिमिट है 120 किलोमीटर पर आवर फॉर कार एंड बस के लिए 100 किलोमीटर की स्पीड है। और यहाँ पे बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें हैं, जैसे कि यहाँ पे आप अगर मैं जूम करूँ तो देखो आपको बोर्ड दिखाई देगा। एक बार नज़दीक चलता हूँ उसके बाद दिखाता हूँ। देखो मैंने थोड़ा स्लो डाउन किया है, ये बोर्ड देख रहे हो मुंबई 428 किलोमीटर। तो उसके बाद अगर आप 100 मीटर चलोगे, 100 मीटर बराबर और 100 मीटर, ये देखो 100, उसके बाद 100 मीटर पे चलोगे तो 200, उसके बाद 300, ऐसे हर 100 मीटर पे बोर्ड है। और देखो फ़ोन की सुविधा है यहाँ पे और बहुत सारे साइन लगे हैं। हर एक साइन जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे आपको हर एक साइन दिखाता जाऊँगा। ये देखो जी भाई 120 की स्पीड, 100 की स्पीड और 80, इस तरह से बनाया हुआ है। हर लेन में अलग अलग स्पीड है। ये अभी हम चल रहे हैं 120 की स्पीड वाली लेन, इसके राइट में जाओगे तो वो ओवरटेक करने के लिए है, और लेफ्ट में जाओगे तो 100, उसके लेफ्ट में 80 की स्पीड, मतलब मिनिमम 80 की स्पीड पर तो आपको चलना ही चलना है। फिलहाल मेरी स्पीड ये देखो दिख रहा है कि नहीं दिख रहा, हाँ 90 की है, क्योंकि भाई अपने को मना किया है 100 के ऊपर जाने को गाड़ी वाले भाई, क्योंकि भाई डीजल बचाना भी ज़रूरी है ना, तो इसलिए मैं नहीं जा सकता। और क्या बताएं, अपनी गाड़ी नहीं है ना, इसलिए अपनी गाड़ी होती
तो 120 की स्पीड से चलता तो मस्त फटाफट कवर कर लेते यहाँ से भरूच का डिस्टेंस। हाँ डिस्टेंस से याद आया, कितना डिस्टेंस है ये आपको बताना है ना, थोड़ी देर में बताता हूँ। फिलहाल टाइम हुआ है 5:24, मतलब 2-3 मिनट निकाल दो, 5:20 पे हम एंटर हुए। कितने बजे भरूच पहुँचे वो देखते हैं। ये देखो जी भाई, बीच में प्लांटेशन किए, कितने खूबसूरत लग रहे हैं, पता नहीं आपको कितना समझ आ रहा होगा। बाकी रोड बहुत ही अच्छे, बहुत मस्त बनाए। तो भाई आगे एक रेस्ट एरिया आ रहा है और रेस्ट एरिया के साइन आपको 2 किलोमीटर पहले से दिखाई देंगे। अब मैंने कैमरा उठाया, उसके पहले एक दो साइन तो निकल गए, अभी देखते कितना। यहाँ से 500 मीटर के ऊपर है रेस्ट एरिया, और रेस्ट एरिया में क्या दिखाया है, पेट्रोल पंप, फोन, होटल, रेस्टोरेंट वगैरह वगैरह सब बहुत सारी चीज़ें। तो रुकते हैं यहाँ पे थोड़ा और देखते हैं यहाँ पे क्या क्या है। तो जी भाई मैं फिलहाल रुका हूँ रेस्ट एरिया पे और कैमरा घुमाता हूँ आगे का करता हूँ और आपको दिखाता हूँ यहाँ पे क्या है। तो जी भाई ये देखो, वहाँ पे दो पेट्रोल पंप है, ये वाला और ये वाला, दोनों अलग अलग क्यों है वो मालूम नहीं। और वहाँ पे एक होटल ब्लॉक दिखाई दे रहा है। बाकी ये देखो पूरा पार्किंग एरिया है और यहाँ पे पता नहीं क्या आएगा, और यहाँ पे मेरे अलावा कोई नहीं है क्योंकि ना ही पेट्रोल पंप चालू है, ना ही होटल, ना रेस्टोरेंट, कुछ भी चालू नहीं है, ना ही वॉशरूम भी आपको नहीं मिलेंगे। बाकी दो भाई की गाड़ी यहाँ पे बिगड़ गई है, मतलब दो भाई लोग है, गाड़ी एक ही है। और यहाँ पे सनसेट होने वाला है थोड़ी देर में। तो जी भाई यहाँ पे वॉशरूम यूज कर लिया, ये देखो जेंट्स और वहाँ पे लेडीज, चालू ही है, मिला जुला कर ठीक ही है, ठीक ठाक था, मतलब नया ही है बनाया, लेकिन धूल मिट्टी बहुत जम गई है क्योंकि कोई अभी यूज में है नहीं ना, तो धूल मिट्टी जम जाती है। बाकी ये अभी भी काम चालू ही है यहाँ पे देखो, और थोड़ा समय लगेगा, पेड़ पौधे भी लगा है ये देखो। तो एक बार ये जब पूरे अपने क्या बोले अच्छी तरह से रेडी हो जाएगा ना, तो बहुत ही बढ़िया हो जाएगा यार, क्या मस्त हाईवे बनाया भाई। ऐसा तो हम फिल्मों में देखते थे ना, बाहर की कंट्री में लोग ऐसे ही ट्रैवल करते, तो पेट्रोल पम्प होते हैं, वहाँ पर रेस्टोरेंट रहते, तो बस ऐसा ही कुछ हिसाब किताब है। बाकी रास्ते मस्त है, ये बाइक की गाड़ी है ना वो थोड़ी हीट हो गई, तो भाई गाड़ी आप लेके आओ तो थोड़ा धीरे चलाओ, बहुत स्पीड पे मत चलाओ, आपकी गाड़ी को भी थोड़ा रेस्ट होना चाहिए, इतनी की टेम्परेचर थोड़ा देखते रहो। चलो थोड़ी देर यहाँ पे रुका और थोड़ा फ्रेश हो गया, वॉशरूम जाना था, और सबसे बड़ी दिक्कत यहाँ पे यही होती है। अरे भाई तो चुको जो बात कर रहा हूँ मैं, तो सबसे बड़ी दिक्कत यही रहती है कि वॉशरूम मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे, क्योंकि जब मैं इसी रोड से भरूच से अहमदाबाद जा रहा था तब मेरे को वॉशरूम नहीं मिला। एक्सप्रेसवे के ऊपर चढ़ा ही हूँ और ये देखो भाई यहाँ पे थ्री व्हीलर कैसे आ गई, थ्री व्हीलर तो अलाउड ही नहीं है। देखो ऑटो रिक्शा मस्त जा रहा है भाई, किसी ने रोका ही नहीं। ओ भाई ओ भाई साहब, क्या मस्त सनसेट हो रहा है, और ऐसे सही रास्ते के ऊपर सनसेट देखना है, इससे बढ़िया क्या ही हो सकता है। ओ भाई सच बोलो तो गाड़ी चलाने में मज़ा आ रहा है भाई, अगर खुद की गाड़ी होती तो और ज़्यादा मज़े आते। पर भाई जो ड्राइविंग एंथुसियास्ट है
मेरी तरह जिसको गाड़ियाँ चलाना शौक है, तो भाई उसके लिए तो ये जन्नत ही है, क्योंकि भाई कोई ट्रैफिक का टेंशन नहीं, पी पाप है ऐसा कुछ नहीं, एकदम सीधे चलते जाओ। और आप अकेले हो ना, अकेले मैं रिकमेंड करता हूँ अकेले ये रोड पे एक बार ट्रैवल करके देखो, आप और आपकी गाड़ी, बस बाहर में जाए दुनिया और बाहर में जाए लोग और बाहर में जाए सब कुछ, बस ट्रैवल करते रहो और ऐसे ही आनंद में ड्राइव करते रहो। भाई साहब ये पोल देख रहे हो, उसके ऊपर हर एक लेन के लिए इंडिविजुअल स्पीड कैमरा लगा है, और ये जो बॉक्स है ना काले काले आपको दिखाई दे रहे हैं, तो उसमें आपकी स्पीड लाइव दिखाई देगी। तो भाई इस रूट पे अगर आप आ रहे हो तो प्लीज़ ओवर स्पीड मत कीजिएगा। तो जी भाई क्या मस्त लग रहा है, क्या मस्त है। अरे बीच में ये आ गया, हाँ ये देखो है ना अमेजिंग सा। और अभी कुछ देर में हम यहाँ से एग्जिट को लेंगे, अभी कितने किलोमीटर है भरूच, 22 किलोमीटर दिखाया था, लेकिन यहाँ पे अभी देखो बोर्ड बोर्ड आ रहा है, साइन बोर्ड पे कितना भरूच 13 किलोमीटर बस। तो अभी कुछ देर में एग्जिट कर जाएंगे, और एग्जिट पे शायद टोल नहीं लगना चाहिए। से आगे मनाई है जाने की भरूच, एग्जिट आ गया भरूच और दहेज के लिए, यहीं से एग्जिट लेना पड़ेगा। बाकी यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे टोल तो है भाई, टोल लगेगा कितना लगेगा वो मालूम नहीं भाई, ऑन ही है बाकी। फास्टैग चाहिए, फास्टैग क्यों, टोल फ्री नहीं है। अच्छा ऐसा है, तो जी भाई मैंने फास्टैग निकाल लिया था, अभी उन्होंने बताया टोल तो फ्री ही है लेकिन फास्टैग रीड करना मांगता है, अगर नहीं रीड करते तो वो ओपन कर देते हैं। देखो जी भाई एक्सप्रेस हाईवे खत्म होते ही ट्रैफिक जाम लग गया है भाई, जितना टाइम वहाँ पे बचा के आते हैं ना उतना टाइम, उतना ज्यादा तो नहीं लेकिन थोड़ा बहुत टाइम तो ये खा ही जाता है भाई। भाई कितनी देर से ट्रैफिक में ही फंसे हैं, और जितना टाइम एक्सप्रेस हाईवे ने बचा लिया उससे ज्यादा तो ये ट्रैफिक खा जाएगा। तो जी भाई फाइनली हम अपने हाईवे NH-48 पे आ चुके हैं, हमने को क्रॉस कर दिया, अभी पानोली आने वाला है थोड़ी देर में। तो ये रहा अपना हाईवे, बाकी ट्रैफिक में बहुत टाइम लग गया अपना, आधा घंटा से ज़्यादा ही लगा। तो जी भाई नवसारी पहुंच चुके हैं, अब थोड़ा सा ही डिस्टेंस बाकी है, पहले गाड़ी रखने जाऊंगा और वहां से अपना एक्टिवा लेके घर। तो आज का व्लॉग कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और कोशिश करूंगा कि रोज़ अब डेली व्लॉग आए, फिलहाल अभी तो डेली नहीं आएंगे, और कुछ प्लान्स है अगर सक्सेसफुल होते हैं तो फिर डेली व्लॉग चालू कर दूंगा।
और हो सके उतना ज्यादा से ज्यादा व्लॉग आपको दूंगा। अभी कॉफी खा रहा था तो आज के वीडियो में आपको कुछ भी अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और थोड़े दिन और प्लीज आप मेरे को थोड़ा टाइम दे दो, मैं रेगुलर वीडियो डालता रहूँगा।